हेलो बच्चों, कैसे हो? तो चलो एक न्यू वीडियो लेकर आ गया हूँ। ये है मेरी ट्रैक्टर और ट्रैक्टर का ड्राइवर यहाँ पर अंदर चला गया। तो उस एरिया में बहुत दूर एक काम है, तो वहाँ पर प्रोडक्ट लेने के लिए जाएगा मेरी ट्रैक्टर। तो चलो, ट्रैक्टर चला आया यहाँ पर। तो ये सारे प्रोडक्ट लेने आया है। तो यहाँ पर मोटा भैया है, तो इसको मुझे माल पानी चाहिए, दे दो। बाहर निकाला हो तो ट्रैक्टर से क्यों बता रहा हो? यहाँ पर रुक जाओ। ठीक है, माल पानी चाहिए। हाँ, माल पानी चाहिए तो जीसीबी को बुलाओ। है जीसीबी भाई, आ जाओ, तुम जल्दी आओ। जीसीबी भैया आओ। वाह, जीसीबी आ गया। तो चलो जीसीबी भैया, मेरी माल पानी तुम मेरी ट्रक पर उठा दो जल्दी। तो चलो, माल पानी को यहाँ पर उठा देता है जीसीबी ने। जीसीबी यहाँ पर डाल रहा है मेरी प्रोडक्ट। तो उसके बाद मैं लेकर चला जाऊंगा मेरी घर। माल पानी लेकर जा रहा हूँ। तो फिर यहाँ पर पक्षी देख क्यों रहा है इस तरफ, मेरी तरफ? क्यों पता नहीं। तो ठीक है, तो चलो लेकर जाता हूँ। यहाँ पर हो गया। जीसीबी ने जीसीबी भैया ने यहाँ पर सब काम कर दिया। तो फिर मोटा भैया पैसा देगा या फिर कौन देगा पैसा, बताओ? ये पैसा देगा। ठीक है, जीसीबी का पैसा पे कर दो। ठीक है, ले लो। ठीक है, जीसीबी चला जाओ तुम, तुम्हारा पैसा मैंने दे दिया। तो जीसीबी चला गया। तो फिर मैं इस बार ट्रक पर मेरी प्रोडक्ट लेकर चला जाऊंगा। ठीक है, चलो। गिर गया। जीसीबी बुलाने पड़ेगा। जीसीबी भैया तुम आ जाओ, मुझे बचा लो। कुक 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 कुक। जीसीबी आ गया। तो चलो मेरी माल पानी उठा दो, गिर गया हूँ मैं। तो फिर देखो, ट्रैक्टर को मेरी ठीक से ही कर दिया। तो फिर ट्रैक्टर का ड्राइवर यहाँ पर चला गया। तो फिर माल पानी डाल दो। उसके बाद माल पानी या चला गया। माल पानी सब प्रोडक्ट मेरी उठा दो। चलो, ये वाला भी चला गया। चलो चलो चलो, जल्दी जल्दी काम करो, घर जाने पड़ेगा, रात हो जा रहा है, जल्दी। ठीक है ठीक है। माल पानी चला गया। तो उसके बाद घर चला जाऊंगा। जीसीबी को पैसा देना पड़ेगा क्या दोबारा? नहीं, एक बार तो तुमने दे दिया। तो चलो ठीक है, जीसीबी घर चला गया। तो मैं भी घर चला जाता हूँ। कुंकुम कुंकुम, पीछे क्यों जा रहा है रे? गुंगंग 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 गुंगंग। गिर गया दोबारा। ठीक है, ठीक है, ट्रैक्टर मेरी ठीक करने पड़ेगा। तो फिर प्रोडक्ट को मैं नहीं लूँगा, मैं अकेला घर चला जाऊँगा। ठीक है, मैं मोटे भैया को कॉल करता हूँ। हे मोटे भैया, आ जाओ, मेरी ट्रैक्टर गिर गया है। तो चलो, मोटे भैया आ गया। मोटे भैया का शक्ति देखोगे तुम, डोला देकर मोटा भैया ने उठा देगा। तो चलो, मोटा भैया ने ट्रैक्टर को उठा दिया एंड ट्रैक्टर घर चला जा रहा है। कैसा लगा आज का वीडियो? वीडियो अच्छा लगा है तो फिर वीडियो को लाइक कर देना।